नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज आपके समक्ष अपनी कविता की कुछ पंक्तियां लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ। मेरी कविता की जो पंक्तियां हैं उसका शीर्षक है नानी का घर। जी हाँ, नानी का पुराना घर। हर किसी की अपनी कोई न कोई यादें होती हैं। मेरी भी अपनी एक याद है जो मेरी नानी के घर से जुड़ा हुआ है। मैंने अपने नानी के घर को कविता के माध्यम से प्रस्तुत करने की कोशिश की है। आशा करता हूँ कि आप सबको मेरी कविता पसंद आएगी, और अगर पसंद आए तो मेरा उत्साहवर्धन आप जरूर करें। मैं अब अपनी कविता की पंक्तियों को शुरू करता हूँ। नानी का वो पुराना घर। नानी का वो पुराना घर याद आता है मुझे हर पल। नानी का वो पुराना घर याद आता है मुझे हर पल। टूटे फूटे खपरेलों से बना हुआ था जिसका छत। नानी का वो पुराना घर याद आता है मुझे हर पल। टूटे फूटे खपरेलों से बना हुआ था जिसका छत। बरखा की बूंदें भी उस पे चिल्लाती थी टप टप टप। और हवा खिड़की पर बैठ सन्न सन्न गाती थी तेज। जिसको सुनकर घर के भीतर डर जाता था मेज का दीपक। जी हाँ, मेज पर रखी हुई दीपक हवा की वजह से डर जाता था। जिसको सुनकर घर के भीतर डर जाता था मेज का दीपक। कभी वो मुड़कर कभी वो झुककर गुम हो जाता पूरा बुझकर। जी हाँ दोस्तों, जब हवा आती है तो कोई भी दिया हो या दीपक हो, उसकी लौ जो होती है इधर उधर दाएं बाएं होती हैं। फिर ज्यादा अगर तेज हवाएं हो तो क्या होती हैं, बुझ जाती हैं। जी हाँ, तो कभी वो झुककर कभी वो मुड़कर गुम हो जाता पूरा बुझकर। अंधकार तब घर के भीतर घुस जाता था पैदल चलकर। जब दिया बुझ जाती थी तो अंधकार घर के भीतर आ जाता था। कभी वो झुककर कभी वो मुड़कर गुम हो जाता पूरा बुझकर। अंधकार तब घर के भीतर घुस जाता था पैदल चलकर। तब पलकों को कर बंद सो जाता मैं रात के संग। और सुबह जब आंखें खोलती नहीं मैं पाता रात को संग। तब घर के बाहर खरा रोज जगाता था मुझे आकर। कभी मैं उठता कभी मैं सोता, कभी कभी मैं रोने लगता। तब चिड़िया मुझे करती तंग चिल्लाती थी मेरे संग। और हंसी चेहरे पे मेरे आ जाती थी ठीक उस पल। घर के बाहर खरी सुमन। जी हाँ, सुमन मतलब होता है फूल। घर के बाहर खरी सुमन नहीं गंवाती ऐसे पल। तभी तो बिखेर देती थी खुशबू। घर के अंदर इधर उधर, पर नहीं है आज नानी का घर जो याद आता है मुझे हर पल। दोस्तों, अगर ये मेरी कविता आपको पसंद आई हो तो मेरा उत्साहवर्धन अवश्य करें कि मैं आपके समक्ष और भी अच्छी से अच्छी कविताएं लेकर प्रस्तुत हूँ। धन्यवाद।